नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य ध्यान आमीन। और पूछा है कि मैं 25 साल से अनहद नाद की साधना कर रहा हूं और मुक्त नहीं हो पाया। मुक्ति कब मिलेगी और कैसे पता लगेगा मुझे मुक्ति मिल गई है? और हाँ, ये भी इन्होंने लिख के दिया है कि बहुत सारे गुरुओं की शरण में भी गया हूं। 25 साल तुम बहुत सारे गुरुओं की शरण में गए हो। वो गुरु नहीं, गुरु घंटाल होंगे। पहली बात तो ये समझ लो। गुरु की शरण में जाते तो 25 साल नहीं, 25 सेकंड में उत्तर मिल जाता। और मुझे तो समझ ही नहीं आई, तुम 25 साल से गुरुओं को ढूंढ रहे हो। मैं धरती पे तो कई साल से हूं, तुम मुझे मिले ही नहीं अभी। मुझे मिलते एक बार। अनंत नाद साधना में मुक्ति कब मिलेगी? छोटा सा प्रश्न है, छोटा सा उत्तर है। 25 साल इतना लंबा समय। अनंत मरेगा, मुक्त हो जाओ। मरेगा गुरु जिसने अनंत दिया, मरेगा अनहद, उस दिन मुक्त हो जाओगे। तुम्हारा अनंत का मरना और तुम्हारी मुक्ति तय है। तुम अनंत के मरते ही मुक्त हो जाओगे। जब तक अनहद जिंदा है तब तक तुम्हारी मुक्ति नहीं हो सकती। जब तक अनहद जिंदा है तब तक तुम्हारी मुक्ति नहीं हो सकती। अनहद मरा और तुम मुक्त हुए। 25 साल में 25 सेकंड भी नहीं लगे बताने में। तो किस गुरु के पास तुम भटक रहे थे? अनहद की मृत्यु तुम्हारी मुक्ति। देखो ऐसे, अनहद मृत्यु तुम्हारी मुक्ति। और यदि तुम्हें कहीं कष्ट होता है, यकीन नहीं है, तो मैं हूं, अभी इस धरती पे ही हूं। अभी मिल लेते हैं एक बार। मैं कोई किताबी बातें नहीं कर रहा, और मैं ऐसा भी नहीं कर रहा यूट्यूब से इसकी वीडियो देके उसको वीडियो देके एक वीडियो बना दी कि अनंत नाद में चमत्कार कैसे होते हैं। 25 साल 50 साल भी हो जाएंगे तो मुक्त नहीं हो पाओगे। मृत्यु तुम्हें मुक्ति दे सकती है। ठीक है, आनंदित रहो, सदा खुश रहो, बहुत बहुत प्रेम है आपको। और ये गुरु घंटालों से बच के रहो, नहीं तो ये पूरा जीवन बर्बाद कर देते।